Bushra Mahmood, wife of Mr. Mahmood, that is, her husband is a laborer, and my patient is 30 years of age, married for 13 years, para 2 plus 1, last child born 3 years back. She is primary pass housewife, resident of Badami Bagh, Lahore. She came to outpatient department of Lady Willingdon Hospital on 17th of April 2017 with complaint of something coming out of vagina for the last 6 months. So my patient was all right 1 year back when she started to feeling heaviness in the perineum and fullness in the vagina, followed by something coming out of vagina. Initially the lump was small in size and gradually it becomes larger. And in the beginning, the patient became larger on doing what? On, sir, on walking, yes, on lifting weight. Yes, larger when? Yes, sir. Okay. Sir, initially the lump came out after exertion of the whole day in the evening and goes back inside itself. Now, from the last 2 months, the lump remained outside on the whole day and does not. And she has to reduce manually it. She has to reduce it manually. And sir, there is history of backache off and on, and that settles after lying down and taking rest. And sir, there is a history of a coital difficulty due to this lump, and her coital frequency now became 1 to 2 per month. And sir, there is no history of any lower abdominal feeling of lower abdominal mass or chronic cough or constipation. There is no history of any previous surgery, and sir, there is no history of any urinary complaint like dysuria, burning micturition, or increased frequency or urgency. There is no need to manually reduce the lump before passing urine, and sir, there is no feeling of incomplete emptying of the bladder. Sir, and there is no bowel complaint like chronic constipation or incontinence or of the stool or flatus, and there is no history of any there is no history of to reduce it manually after before emptying her bowel. And sir, there is no history of any vaginal discharge or intermenstrual or postcoital bleeding. Sir, my patient is para 2 plus 1. Her first pregnancy was, sir, iski current history mein bata rahi hu, obstetrical history. Sir, her first pregnancy was a spontaneous pregnancy 3 months after her marriage, and the pregnancy spontaneously aborted at home after 2 months, and no histopathology was sent. And no complication after that. And sir, she again conceived 7 years back, and her pregnancy remained uneventful, and she delivered a male baby of 10 pounds. The baby was normally formed, and Apgar score was not known to the patient in Lady Willingdon Hospital. So there is no history of any prolonged first stage or second stage or prolonged pushing, and no history of any instrumental delivery. Also, no history of any perineal tears or lacerations or any repair. And the baby remained well after that, and she no history of PPH, and the baby was breastfed and vaccinated and alive and healthy. Sir, the third pregnancy occurred 3 years back spontaneously, and that was also uneventful pregnancy, and she delivered a male baby of 8 pounds in Lady Willingdon Hospital. In that pregnancy also, there is no history of any prolonged first stage or second stage or prolonged pushing or instrumental delivery, and no PPH. Sir, the baby was normally formed of average weight and breastfed and vaccinated and alive and healthy. Sir, there is no family history of prolapse in the patient, and sir, there is no history of any hyperextensibility of the joints or any other medical problem. And patient went to a local clinic for this complaint, and there was history of insertion of ring pessary for this complaint, and but she went back after insertion. She went back to home after insertion, but she has to remove the ring pessary after 2 days due to voiding difficulty. So she has to sir, उसने कहा था कि यूरिन नहीं पास हो रहा था, सिर्फ कतरा कतरा. And sir,
In her past gynecological history, her age of menarche is 13 years, and with the her menstrual cycle was regular with the 5 to 6 days by 30 days with average flow. There is no history of any dysmenorrhea, dyspareunia, intermenstrual or postcoital bleeding. And sir, the method of contraception was withdrawal, and there is no history of pap smear. And sir, in medical history, there is no history of any sir, chronic medical illness or hypertension, diabetes, ischemic heart disease, liver, lung, or any kidney disease, no history of any blood transfusion, and no history of any known drug allergy. And sir, in past surgical history, there is no not significant. Sir, yeah. Sir, family history, sir, in Sir, aapne chronic cough ko khulata nahi kaha. खास तौर पर नहीं कहा क्रोनिक कफ आपने फैमिली हिस्ट्री कहा कि नो यूकोजल कोलैप्स इसमें स्पेशली कि ये नो हिस्ट्री ऑफ यूकोजल कोलैप्स अमंगस्ट हर सिस्टर्स एंड कजिन्स और मतलब फैमिली तो बड़ी वाइड थी इस पर आप फोकस कर रहे हैं इसका मतलब अच्छी हिस्ट्री है गुड लेकिन इसको और इम्प्रूव करने के ये तरीके हो सकते हैं फिर अगर उसको रिंग पैसरी रखी गई और दो दिन बाद निकाल दी बिकॉज शी हैड डिफिकल्टी इन मेंस्ट्रुएशन व्हाट डू यू थिंक हैड सर इन प्रॉपर साइज ऑफ पैसरी या इफ सर लार्जर पैसरी देन तो उससे क्या हो गया सर उसकी वजह से उसका जो एंगल है सर यूथ्रो वेसिकल हां वो प्रेस हो गया प्रेस हो गया आफ्टर मेंस्ट्रुएशन की इनिशिएशन ये है कि यूरेथ्रो वेसिकल एंगल कम्स डाउन स्ट्रेटन हो जाता है बेस ऑफ द ब्लैडर और यूरेथ्रा एक लाइन में आ जाते हैं वो एंगल नहीं रहता और अगर वहाँ पैसरी रहते हैं आप बड़ी वो एंगल प्रसिस करता है इसकी वजह से उसको फिर क्या होगा रिटेंशन लेकिन आपने कहा उसको कतरा कतरा पेशाब आता तो उसको क्या कहते हैं ओवरफ्लो विद रिटेंशन वो मतलब जोर लगता था पेट्रूजर स्ट्रॉन्ग नहीं कंट्रैक्ट करता था तो थोड़ा सा पेशाब निकल जाता था अदरवाइज एक्यूट रिटेंशन थी उसको ये आपके पेशेंट होती और आप एक के पास आई प्लस एक उसको भी पैसरी नहीं रखी पहली दफा आपके पास आ गई फिर आपका इसका क्या ट्रीटमेंट देते कर सर फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल एग्जामिन हर हो गया ये आपके ख्याल में ये कौन सी डिग्री या स्टेज या कोलैप्स की सर इसकी सेकंड डिग्री व्हाई डू यू से सर एज देयर वाज नो हां फिर जवाब ये दो ना ये दो के आई वुड हैव एग्जामिनड हर If I had reached above the uterus, fundus of the uterus, then this would have been third degree. ये जवाब है. How do you know के second degree? How do you know ये second degree? ये जवाब है जो आपने दिया है. कि after examination, if I could reach above the fundus of the uterus, then it would have been third degree. Or if I couldn't reach, then it is second degree. And अगर examiner पूछे तो most of them are second degree. ये बात तो ये आपके पास आई ये सारा कुछ हो गया उसका pap smear भी हो गया उसका सारा कुछ हो गया सर एक चीज पूछनी थी इसमें stress incontinence demonstrate फिर भी करेंगे अगर उसको urinary अभी कोई complaint नहीं क्या होगी सर as her bladder is empty so stress incontinence could not be demonstrated अगर एग्जामिनर कहे कैसे करोगी तो ये उसको कहूंगी ब्लैडर भरो और इसको रिड्यूस करूंगी इसको रिड्यूस करूंगी क्योंकि जब सारा कुछ बाहर आ गया उस वक्त तो यूरेथ्रो वेसिकल एंगल डिस्टर्ब हो गया एक्चुअली ऐसा ही है कि नहीं है वो तो तब के यूट्रस अपने प्लेस पे हो फिर देखना है कि यूरेथ्रो वेसिकल एंगल है कि नहीं है So I'll let you ask her to fill the bladder, reduce the prolapse, then ask her to come. फिर होगा तो लेकिन इस वक्त जवाब ये जो आपने दे दिया
हो गया स्ट्रेस एंड कॉन्टिनेंस भी नहीं है उसको, उसको फिर आप क्या कर दो? Then I will examine her completely, first in dorsal position and then semi-prone seams position. Sir, in dorsal position, as sir, when I examined the patient, the prolapse was outside, and it was the cervix was hypertrophied. However, no ulcer or any abnormality seen on the cervix. Sir, healthy looking thi, lekin hypertrophied thi. Okay. And sir, perhaps I have. अगर यहाँ पे ulcer होता तो कहाँ होता? Sir, dependent part on the posterior lip. किसी भी लिप पे होता जो लोअर लेवल पे, मोस्ट डिपेंडेंट एरिया ऑफ द सर्विक्स वो है एक्टर सर्विक्स, यहाँ यहाँ नहीं है. चलो फिर सर, पैप्स आई हैव टेकन द पैप्स में आफ्टर दैट एंड सर देन आई हैव आई रिड्यूस द प्रोलैप्स एंड इन सेमी आई सर आई हैव डन द बायमैनुअल एग्जामिनेशन आवर यूट्रस वाज नॉर्मल साइज. यू हैड सर अच्छा रिड्यूस करके बायमैनुअल एग्जामिनेशन इसका क्या पहले पैप्स में ले लिया फिर रिड्यूस करके बायमैनुअल एग्जामिनेशन कर लिया फिर फिर सर आई मेक द सेमी प्रोन सिंग्स पोजीशन ऑफ द पेशेंट बाय सर स्ट्रेटिंग हर लोअर लेग एंड अपर लेग हाइपर एक्सटेंशन हाइपर फ्लेक्शन सर नी टू द एब्डोमेन एंड देन सर आई एग्जामिंड हर पोस्टीरियर सर पोस्टीरियर वजाइनल वॉल बाय रिट्रैक्टिंग विद सिंग्स स्पेकुलम एंड आस्किंग बाय आस्किंग द पेशेंट टू कफ एंड सर आई हैव नोटिस्ड दैट देयर वाज नो एंटेरोसी. इसमें आपकी आपका कहना ये है कि आई वुड हैव एग्जामिंड हर इन सेमी प्रोन पोजीशन सिंस सेमी प्रोन और मॉडिफाइड पोजीशन फॉर टू रीजन फॉर इवेल्युएशन ऑफ रेक्टोसील एंड आल्सो फाइंडिंग आउट इफ एंटेरोसील इज देयर आर नॉट इस पेशेंट. अगर सर्विक्स बाहर नहीं आ रही ये तो है ना सेकंड और थर्ड डिग्री, अगर सर्विस बाहर नहीं आ रही फिर ऑब्जेक्टिव वुड आल्सो बी टू इंस्पेक्ट द सर्विस. तो एक बात इम्तिहान के हिसाब से क्लियर कर लीजिए आप, जैसे इन्होंने कहा कि पहले आप डॉर्सल पोजीशन में देखेंगे और देखेंगे कि प्रोलैप्स कितना बाहर है उसकी इवेल्युएशन करेंगे, वो सेकंड डिग्री है थर्ड डिग्री है. अगर बाहर नहीं है अप टू इंट्राइटस है फिर उसको इवेल्युएट करेंगे कि वो फर्स्ट डिग्री, वो फर्स्ट डिग्री. एक तो डॉर्सल पोजीशन में हम देख इवेल्युएशन कौन सी डिग्री का प्रोलैप्स, नंबर दो इंस्पेक्शन ऑफ द सर्विक्स अगर वो बाहर पड़ी है. अगर बाहर पड़ी है उसको इंस्पेक्ट करेंगे और फिर पैप स्मीयर देंगे. फिर नंबर तीन अगर वो बाहर पड़ी है तो उसका बाय मैनुअल एग्जामिनेशन करेंगे रिड्यूस करके फॉर इवेल्युएशन ऑफ द यूट्रस और एडनेक्स. ये करने के बाद फिर हम उसको लेफ्ट लैटरल या सेमी प्रोन पोजीशन में डालेंगे. प्रैक्टिस की थी जी सर, जी सर, तो आप ये उनके टेक्स्ट आओ वहाँ पर फिर आपने ये भी कहना था कि लेफ्ट आर्म नीचे लटकी तो वो असली है मॉडिफाइड इसलिए हो जाती है जब आप आर्म को नहीं लटकाते. असली सेमी प्रोन पोजीशन सिम्स की जो है जो बाजू नीचे है क्योंकि आप चाहते हैं कि दोनों शोल्डर टेबल को टच करें. असल ऑब्जेक्टिव सेमी प्रोन पोजीशन का ये कि दोनों बाजू टेबल को टच करें, उल्टी उल्टा जैसे बंदा लेटा उस इजी हो जाता है जब बाजू जो है रास्ते में ना हो साइड पे लटक रही हो फिर ये मोटा आता है. अगर बाजू इधर है मेरी शोल्डर टच नहीं कर सकता फ्लैट
तो ये बोलना है, अगर वो नहीं करता फिर उसको मॉडिफाइड सेल्स पोजीशन कहते हैं। अगर आप बाजू नहीं लटकाते ऐसे फिर वो मॉडिफाइड है, फिर भी चलता है, लेकिन आपको सही टर्मिनोलॉजी पता होनी चाहिए। तो फिर हम उसको सेमी प्रोन पोजीशन में डालेंगे। उसका ऑब्जेक्टिव है नंबर टू, एग्जामिन द पेशेंट विद सेम स्पेक तो, और फिर उसमें से पहले हम इंस्पेक्ट करेंगे सर्विस को जो पहले नहीं की, उसका पैप स्मीर लेंगे और उसकी जो वजाइनल वॉल है उसकी इवेल्युएशन, लोअर पार्ट रेक्टोसील अपर पार्ट एंटर ये कर लिया हमने, इसको एग्जामिन किया, ये सारा कुछ ठीक था, फिर क्या करो इसको। Then she, sir, agreed on conservative management first. Sir, she was willing to put pessary again, and if no relief, then she will opt for surgery. Sir, फिर उसी तरह बताऊँगा। हाँ, बिल्कुल यही है कि she feels कि अगर पहला तो उसका फिर ये बताइए ना कि I have consulted her about the diagnosis and she has opted for repeat pessary treatment if possible because she wants to conserve her fertility. ये तीन बातें बोलनी है एक ही फिक्रे में। नंबर वन मैंने डायग्नोसिस बताया उसको, नंबर टू उसको अगर अभी तक ये इसकी तो हो चुकी ना पैसरी, नंबर दो उसके पॉसिबल ट्रीटमेंट्स बोले हैं, कंजर्वेटिव पैसरी और सर्जरी। और फिर तीसरा उसको पूछा उसकी फर्टिलिटी की क्या ऑब्जेक्टिव है। ये तीनों डिस्कस करके फिर आप कहेंगे इन तीनों के रिस्पांस में शी वांट्स टू कंजर्व हर फर्टिलिटी and she wants conservative treatment if it can work. Previously it has not worked. Okay. Sir, I will counsel the patient regarding the diagnosis that she might have second degree or third degree uterovaginal prolapse and the available treatment options that is in conservative, that is again ring pessary insertion and or surgical treatment. And as my patient wants to conserve her fertility, willing to again go for conservative management, so I will counsel the patient regarding the pessary insertion. And sir, I will assess the patient for the proper size of the pessary, and then sir, I will insert pessary and counsel the patient regarding when. Sir, after. ठीक है. Sir, पास हो. लेकिन फिर भी. Sir, after counseling my patient about the diagnosis and and after digging out her future fertility wishes, I will counsel her about the conservative and the surgical procedures. As my patient wants to conserve her uterus and to conserve her fertility, she has already undergone the conservative treatment which was unsuccessful. I will tell my patient that I will assess her size of the pessary which should be inserted, and I will counsel her about the possible complications and theek hai
सब ने ठीक कहा लेकिन मैं इसको थोड़ा सा और सर आई काउंसल माय पेशेंट अबाउट द डायग्नोसिस हो गया सर आई गिव हर ऑप्शंस अबाउट कंडीशन ऑप्शंस फर्स्ट ऑफ ऑल पेस्वी रिपीट पेस्वी वुड बी गिवन आई इफ that doesn't suit my patient then I will counsel my patient about the diagnosis and the proper treatment which will include conservative as well as surgical in conservative the pessary and in surgical the Manchester repair or the abdominal surgery and at the same time I will counsel her for that कंजर्व है फर्टिलिटी सो मैनचेस्टर एंड देन द डॉक्टर प्रोसीड एंड देयर कॉम्प्लिकेशन एंड देयर कॉम्प्लिकेशन देन आई विल आस्क हर फॉर हर चॉइस व्हाट शी वांट्स टू एंड इफ व्हाटएवर चॉइस शी विल टेक आई विल काउंसल हर फॉर दैट शी वांट्स पेसरी देन आई विल काउंसल हर अगेन फॉर द पॉसिबल कॉम्प्लिकेशंस रिलेटेड टू द पेसरी एंड द then I will tell her the procedure how I will Good. बता दिया फिर. And then I will call her on when we will decide to place the pessary. हो गया. ऐसे तक हो गया. I will tell the procedure to the patient that how I will do. Now anybody. सर इसमें ये तो नहीं ऐड करने का कि आई विल टेल हर टू कंप्लीट हर फैमिली एनीबॉडी फ्रॉम रिगार्डिंग फॉलो अप आई विल काउंसल हर टू कम फॉर फॉलो अप ओनली फॉलो अप तो सभी कहेंगे विल काउंसल हर दैट द प्रीवियस ट्रीटमेंट वाज फेल्ड ड्यू टू द इनएडिक्वेट साइज ऑफ द पेशेंट एंड आई विल काउंसल हर दैट आई विल ये कहना है एग्जैक्टली ये कहना है फिर जो सिचुएशन है पेसरी की कि वो साइज सूटेबल नहीं था और ये कहिए आप कि आई ट्राई टू फाइंड आउट द साइज ऑफ प्रीवियस इंसर्शन एंड पुट अ स्मॉलर साइज इन ये था मेरा पॉइंट कि जब भी किसी पेशेंट का प्रीवियस ट्रीटमेंट हो चुका हो हमारी आदत नहीं है लेकिन ये फिक्रा ऐड कीजिए आई लाइक टू फाइंड आउट प्रीवियस ट्रीटमेंट ड्रग डोज रिजीम वो कहती है जी आपके पास अगले दिन हैवी मेंसेस की बात हो रही थी यहाँ पे तो आप कहिए कि अब तक उसका क्या मेडिकल ट्रीटमेंट हुआ है आई लाइक टू फाइंड आउट दैट कहिए नहीं मिलती इंफॉर्मेशन ना उसे आपने इम्तिहान में कहना है और वैसे आदत भी बना ली है मेरे पास इन्फर्टिलिटी की प्रैक्टिस है बहुत है अगर मैं ये ना पूछूं या मेरी डॉक्टर पूछ ली है वो ना पूछे कि अब तक क्या इलाज लिया है तुमने और किस तरह लिया है और मेरे पास आई मेरे प्रोटोकॉल में पहला शुरू होता है सीसी फिर शुरू होता है एरोमैटिक फिर इंजेक्शंस फिर स्टिमुलेशन के फिर ये फिर वो ट्रीटमेंट का यही फ्लो है चार्ट है ना आपका मैं सीसी से शुरू कर देता हूँ मैं खुद तो बताता भी नहीं हूँ मरीज को मैं सिर्फ सीसी लिख के रुक सकता हूँ यही वजह है कि मैं 50 मरीज सुबह देखता हूँ 50 शाम को देखता हूँ आप देखिए आ जाएंगे देख लेंगे तो नहीं आई मैनेज दैट इन दिस कि मेरे मरीज की हिस्ट्री कोई लेता है एग्जामिनेशन कोई करता है मैं उसके साथ 2-3 मिनट की बात करता हूँ फिर प्रिस्क्रिप्शन कोई लिखता है इन्वेस्टिगेशन कोई लिखता है अल्लामिया ने मुझे ये तौफीक दी है कि मेरे क्लिनिक में 21% आर वर्किंग साइमल्टेनियसली विद मी पहले दिन से नहीं हुआ पहले दिन मैं था फोकस बल्कि जब मैंने पहली लेडी डॉक्टर को एंगेज किया कमर जमान मेरा दोस्त उसने इतनी मुखालफत की कि क्या करता है तेरी
پیشنٹ بھاگ جائیں گے, وہ تو راشد لطیف کو ملنے آتی ہیں, یہ بیچ میں تم نے کیا بٹھا دی بچے. میں کہ یار وہ اتنی موٹیفائڈ ہوتی ہے, ہم سے دیکھی نہیں جاتی, وقت ضائع ہوتا ہے, وہ دیکھ لے گی وہ ساری ہسٹری اس میں شفٹ کر لے گی, یہ کر لے گی, نہیں نہیں نہیں. پھر ایک آئی, پھر دو آئی, یہ بھی رہی ہے میری اسسٹنٹ, کتنے سال رہی, تھری فور ایئرس. اس کی ترقی تھی وہ, یہ ترقی کر کے لے کے گیا تھا میں اس کو, اور تبھی تو میں نے طیب کر پڑ کے نو وے, میں کیا پھر ایز اے فرق ہے, ایز اے ان شاء اللہ فرق ہے. تو یہ سارا آپ نے پیشنٹ کو بتانا ہے. تو آج کا موسٹ امپورٹنٹ میسج آپ سب کے لیے جب آئے گا نا ٹریٹمنٹ پہ, ہاؤ ول یو ٹریٹ, تو آپ نے ہسٹری میں پتہ کیا ہوگا اس نے کیا ڈرگز لی, کیا سرجری ہوئی, کیا ہوا, ڈی این سی ہو چکی ہے یا یہ ہو چکا ہے, وہ ہو چکا ہے, لیپروسکوپی ہو چکی ہے, کوئی انٹرونشنز ہو چکی ہیں, تو آپ نے وہ سارا بول کے پھر بول دیا. دس پیشنٹ آلریڈی ہیڈ فار ہیوی مینسٹریشن نان ہارمونل ٹریٹمنٹ, ہارمونل ٹریٹمنٹ اینڈ یوٹرائن انسرشن آف مرینا میں, اور یہ اور وہ, یہ کر کے اب میں یہاں سے شروع کروں. آج کا یہ موسٹ امپورٹنٹ میسج ہے آپ کے لیے, جب امتحان میں آپ نے ڈسکشن شروع کرنی ہے کہ پوچھا جائے گا اس مریض کا کیا کرو گے, کیا علاج ہوگا, یو ول ناٹ سے سمپلی آئی ول پٹ مرینا. Even if that is the treatment, aapka fikra shuru hoga, this patient had already non-hormonal, non-steroidal treatment and also hormonal treatment. Aur phir ye, hence I will start from Marina aur jo bhi hai, اس سے آگے بات کریں گے. یہ فکر ہے اس طرح سے بولے, اف یو جسٹ سے مرینا, آپ کے نمبر ہیں 5, کیونکہ پھر آپ کی ڈسکشن کو من کے لیے اتنی شروع ہو جائے گی. اچھا تو مرینا ڈالو گی, اس کو پرامیٹرول کیوں نہیں دو, نار ایسٹرون ایسیٹیٹ کیوں نہیں دو, ڈیٹروجیسٹرون کیوں نہیں دو, یہ نام آنے چاہیے پرائمری روٹ کے بجائے, تو اس کو ڈیٹروجیسٹرون کیوں سر. پھر آپ بار بار کہیں گے میڈم یہ لے چکی ہے, یا میں پوچھوں گی اس نے اگر نہیں ہے پھر نہیں دوں گی نا. ایک 4 سیکنڈ کا فکرا آپ کو, اٹ ول سیو یو اے سٹچ ان ٹائم, سیوز نائن, وہ سٹچ ان ٹائم. سو جب آپ سے علاج پوچھا جائے گا, آپ پہلے بولو گے اس کا یہ یہ علاج ہو چکا ہے, obviously with not much success, تبھی آپ کے پاس بیٹھی میں, اس لیے اس سے آگے نہیں چلوں. وہ میں نے سی سی کی مثال دی, وہ اگر سی سی بھی کھا چکی ہے, لذرا بھی کھا چکی ہے, ٹھیک ہے, کوئی کے بھی لگوا چکی ہے, میں ہوں پھر سی سی لے کے جاؤں, اوکے جی میرا 1500 واپس کاٹ دو مہربانی. یہ تو میں 6 سالوں سے کھا چکی ہوں, بات کو آگے چل رہی ہے, آگے توڑ گئی. تو یہ تو ان دس پیشنٹ, تو جو بات میں آپ سے کہلوانا چاہتا تھا کہ آپ نے اس کو آپشنس دی, آئی ڈسکس ود دا پاسبلٹیز آف کنزرویٹو ٹریٹمنٹ ان دا فارم آف پیسری اور کنزرویٹو سرجری. بیسری تو رکھوا چکی ہے, آپ نے کہنا ہے بٹ آئی ول آسک آر انکوائر دا سائز آف دا پیسری. اکثر یہ بڑی چیز ہوتی ہے, اکثر ڈیفیکلٹی پیسری کی چھوٹی ڈالتے ہیں. چھوٹی کا کیا ہوتا ہے,
जब खड़ी होती है उठी निकल जाती है या घर जाके निकल जाती है। ये रिटेंशन होगी यूरिन की, ये बड़ी। सो आई विल इंक्वायर, पहला तो यही कि उसकी फर्टिलिटी के प्लान्स क्या हैं। शी वांट्स टू हैव मोर बेबीज, शी वांट्स टू कंजर्व हर यूटरस। देन द मेथड्स आर पेसरी और कंजर्वेटिव सर्जरी। आप क्या करेंगी? ये मैं पहले पेसरी करूँगा, पेसरी तो डर चुकी, वो तो उसको रिटेंशन होगी जी। बट तो मैं आई विल इंक्वायर द साइज ऑफ द पेसरी शी हैड एंड रिड्यूस द साइज एंड री ट्राई। आपके नंबर हो गए छे। अभी हम कंजर्वेटिव सर्जरी पे नहीं पहुंचे, ऐसे पास। फिर वो थियोरेटिकली पूछेगी कि अगर सर्जरी करोगी तो कौन सी करोगी, फिर क्या करोगी? सर्जरी इन द फॉर्म ऑफ सर वजाइनल, थ्रू वजाइनल रूट और एब्डोमिनल। इन वजाइनल रूट मैनचेस्टर रिपेयर कैन बी डन एंड सर एब्डोमिनली यूट्रो सैक्रोपेक्सी कैन बी डन एंड सर दैट कैन बी डन आल्सो सर लैप्रोस्कोपी। हां ओके, फिर मारी क्यों मारेगी? तो पता चल जाएगा कहां से। और तुम कहीं के मैडम मैं सीनियर पार्टनर हूँ, ऐसे क्या नहीं हूँ भाई। अब तुम्हारे पास जो आएंगी वो तो जूनियर होगी। मैं तो इनसे हम जो हमारा गायनी का ग्रुप है यहाँ पे तो उसको एक्सपेंड करने के लिए 3 FCPS लेडी डॉक्टर ढूंढ रहे हैं। नहीं है ये नहीं है अभी। तो स्प्रेड द वर्ड अराउंड कि जो हमारा पार्टनर बनना चाहता है तो उनको कह देना। तो ये दादा टफ टास्क है, उससे बच्चे जितना वो लगता है मीठा प्यारा है वो वैसे नहीं है, वैसे नहीं है। तो ये यू कैन डू इट विजाइनली, यू कैन डू इट। फिर आपसे पूछेगी कि करोगी कैसे, मैनचेस्टर ही पूछेगी ज्यादा। चले सर इसमें एक बात और कि हम ये भी कह सकते हैं कि इट डिपेंड्स अपॉन द लेंथ ऑफ द सर्विक्स, लेंथ ऑफ सर्विक्स, क्योंकि सर्विक्स अगर 3 सेंटीमीटर तक है एटलीस्ट वो तो विशेष रूप से मैनचेस्टर के, अदरवाइज तो अदरवाइज क्या करो क्योंकि बाहर आ रही है तो इसलिए बाहर आना की इंडिकेशन ये है टोटली कि सर्वाइकल लेंथनिंग होती है। सर्वाइकल चूंकि जो ये कार्डिनल लिगामेंट है ऊपर का उसको होल्ड करके रखता है, नीचे वो ट्रैक करके नीचे होती जाती है, लेंथनिंग होती है। पर आपका ये क्रिटिसिज्म बिल्कुल वैलिड है कि इन फॉर मैनचेस्टर बिकॉज वी डू एम्पुटेशन ऑफ द सर्विक्स सो इट हैज टू बी लेंथनिंग ऑफ द सर्विक्स, अदरवाइज वी कैन डू। और पर्टिकुलरली इसमें तो जरूर हो सकता है क्योंकि ना इसमें रेक्टोसियल की सिम्टम्स हैं ना सिस्टोसियल के सिम्टम्स। जब आप एब्डोमिनली करते हो तो फिर यू डोंट रिपेयर एंटीरियर पोस्टीरियर वजाइनल वॉल, यू ओनली रिपेयर द सपोर्टिंग लिगामेंट्स, सपोर्टिंग लिगामेंट्स। तो इसमें कह सकते हो इसमें जब ये बहस हो कि मैनचेस्टर करोगी कि क्या करोगी, फिर आपकी ये बात कि इसमें ना सिस्टोसिस के सिम्टम्स ना रेक्टोसिस के सिम्टम्स हैं और इसमें तो सारे समथिंग कमिंग आउट ऑफ वजाइना है, तो विच मींस वी कैन सपोर्ट द लिगामेंट्स ऑफ द यूटरस फ्रॉम अबव एज वेल बाय मेश बाय दिस। सर इसमें ये भी कहेंगे कि ये यंग पेशेंट है और सेक्सुअली एक्टिव है तो एब्डोमिनल वुड बी द प्रेफर रूट, वो फिर मैनचेस्टर की आप कह सकते हैं व्हाइल गोइंग मैनचेस्टर विल मेक श्योर दैट वजाइना एडमिट्स एटलीस्ट 2 फिंगर्स आफ्टर कंप्लीशन ऑफ रिपेयर। ओके ठीक है, इनडायरेक्टली यू आर सेइंग यू आर सेविंग द पेशेंट फ्रॉम डिसफायोनिया, क्योंकि मैनचेस्टर की
post operative complications may immediate post late ये dysphagia भी है, उसी तरह infertility भी है. तो इसलिए जब आप repair complete कीजिए, always make sure कि आपकी दो उंगलियां comfortably अंदर जाएं. Pencil vagina जिसको कहते हैं, एक को उंगली अंदर जा रही है वो ना करें. So I'll make sure after completion of the repair that vagina admits two fingers. Very good. So आज के चलो कल दा गुस्सा मेरा काट. तो याद तो रखता हूँ. Right, बस मैंने ब्रेड पेन ले लिया. Right, लिख. तो आज के पेशेंट ये इम्पोर्टेंट है. यूट्रोवजैनल प्रलैप्स में बहुत सारे कैंडिडेट फेल होते हैं और आज के यूट्रोवजैनल प्रलैप्स में हिस्ट्री में तो सब वो बातें जो आप सीखते हैं वो की हमने, और उसके बाद फिजिकल एग्जामिनेशन में मैंने कहा कि आपने ये बताना है पहले डॉर्सल पोजिशन में, फिर लेफ्ट लेटरल के ये या सिर्फ सेमी प्रोन पोजिशन के ये जो भी कहिए आपको पता होना चाहिए. लेफ्ट लेटरल में बोथ शोल्डर्स आर वर्टिकल टू द टेबल, और सेमी प्रोन में वी ट्राई बोथ शोल्डर्स शुड बी टचिंग द टेबल. समझो बेसिक ये फर्क है. लेफ्ट लेटरल में 90 डिग्री का एंगल है दोनों शोल्डर्स का टेबल के साथ. वही वजह है कि फिर उसमें आपको विजाइनल एग्जामिनेशन में असिस्टेंट की जरूरत होती है, क्योंकि टॉप बटक फॉर ओवर लैप्स द इंट्रोइटस. फिर आपको कहना पड़ता है कि मैडम ये जरा इन्हें फाड़ना बटक्स को. मैडम फाड़ दिए वो वजू खराब होगा. जब शाम को प्रैक्टिस करती है वो तो नमाज भी कजा हो जाए तो कोई बात नहीं, ऐसे वजू खराब हो तो वो फिर डिफिकल्टी होती है. ओवर हैंगिंग टॉप बटक, और अगर आप उसको सेमी प्रोन में डाल दें फिर देयर नीड नॉट बी दिस काइंड ऑफ असिस्टेंस, क्योंकि वो दोनों बटक बराबर के हैं. नो बटक इज फॉलिंग ओवर और वहाँ करना आसान हो जाता है. लेकिन चूंकि हम प्रैक्टिकली आपकी ट्रेनिंग में हाथ खड़ा करके बताइए कि इतनी दफा आपने अपने सुपरवाइजर को या प्रोफेसर को हैं सेमी प्रोन पोजीशन में डालते देखा है? नेवर. चूंकि आपने देखा नहीं, इम्तिहान से पहली दफा पार लग दी तो फिर मुश्किल हो जाती है. तभी मैं बार बार कहता हूँ पहली दफा ना करना, यही करके जाओ. मैंने इनसे कहा हुआ है 20 दफा प्रैक्टिस करके जाओ, वरना ना करना, वरना फिर वही लेफ्ट लेटरल ही रखो, नाम ही लेफ्ट लेटरल. तो ये करेंगे तो एग्जामिनेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. नंबर दो, व्हेन इट कम्स टू ट्रीटमेंट ऑफ द पेशेंट, पहली बात तो ये है विल काउंसल हर द प्रॉब्लम एंड देन हर डिजायर फॉर फर्टिलिटी एंड देन अकॉर्डिंगली either conservative treatment or radical treatment. अगर उसकी family complete है, वो सब कुछ complete है, तो फिर जाने सेट में repair कर दो उसको. और इसको देख लो during hysterectomy. ये कह दी थी ताकि जरा तसल्ली हो जाए examiner की. और अगर वो conservative चाहती है तो either pessary और वजाइनली मैनचेस्टर ऊपर स्लिंग, ये करना. और फिर उसकी प्रोज एंड कॉन्स, क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकती है क्या. आई थिंक अगर आपको अब इम्तिहान में आए यूट्रो वजाइनल प्रोलैप्स शुड बी इजी. जब आप वजाइनल हिस्टेरेक्टमी या हिस्टेरेक्टमी कर बोल रहे हैं, ये ऐसे पेशेंट्स में always add I'll inspect the ovaries. ये 1+ mark वाली बात जो हर कोई नहीं बोले, कल्ला मैनचेस्टर बोले, कल्ला वजाइनल हिस्टेरेक्टमी रिपेयर बोले. आपने कहना है
vagina has extracted and repaired, but I'll inspect ovaries during the surgery for their health. Mat kahiye main remove karungi. Mat kahiye main conserve karungi. I'll inspect them. What will be indications for removal of the ovaries? Abul. Sir, if they are grossly not healthy looking, or there is any family history of ovarian. Bas, fail. Anybody else? What will be indication for removal of the ovaries? Kaise fail? Main kaha na, main apne aap gira tha. Is a push. Ede na rakhya si kar. Can get good. Anybody? King get. Sir, conserve karne ko pata hai kyun karenge? During vaginal sectomy, I'll inspect the ovaries. Then, if they are normal looking, so I will test. Chup. It depends upon the age and the person and past the family. Hey, toh shuru hona hai, papa. Yahan se shuru hona hai. Uski age, uski family history, uske past history, aur past history mein uski cyst remove ho rahi hai. Wahan se shuru hona hai. MashaAllah. So, ये कहना है कि अगर उसकी एज और उसकी फैमिली हिस्ट्री, वो पता नहीं क्या है, BRCA1 पता नहीं क्या क्या बात है, अनशन है और कैंसर की हिस्ट्री है और ये है, फिर मैं तो वो कर, और फिर वो ये हिस्ट्री कट के फिर आते हैं इंस्पेक्शन. आप तो शुरू दे, क्या वो पास हिस्ट्री इंपॉर्टेंट नहीं है इस पेशेंट? इवन इफ द ओवरीज आर हेल्दी, उसकी बहनों को है सी एफ ब्रेस्ट के ये जीन का टेस्ट पॉजिटिव है, वो क्या एक्ट्रेस है जो उसने दोनों छातियां निकलवा दिया, मगर औरतों की खूबसूरती में ये इंटेग्रल पार्ट है, निकलवा दी. Our most beautiful woman of the world. और मैं फिर ये करेज की बात कह रहा था कि अल्लाह मियां में हौसला दे सच बोलने का, और उसने इस इंफॉर्मेशन को पब्लिक किया कि कोई बात नहीं, जान के लिए ये भी करना पड़े तो कोई बात नहीं, तो कोई बात नहीं, तो हिस्ट्री से शुरू कर, अब याद रहेगा तो कि आप रिमूव करेंगे ओवरीज को कि नहीं करेंगे. कि मैडम, इट विल डिपेंड अपॉन हर एज, अपॉन हर फैमिली हिस्ट्री, वो जो दो तीन कैंसर बोलते हैं आप, ब्रेस्ट, कोलन, एंडोमेट्रियम, और फिर उसकी पास्ट, अपनी हिस्ट्री, फिर आ गया इंस्पेक्शन, आप यहाँ से शुरू होते हो. हर कोई, आई एम श्योर के आप के अलावा बाकी चुप कर गई, वो ये थोड़ी शुरू होनी है. इफ इट लुक्स हेल्दी आई विल कंसर्व, इफ दे डोंट लुक हेल्दी रिमूव. ना, ये आम कैंडिडेट है, वो पांच नंबर वाला है. अगर आपने इसे शुरू किया, आपके नंबर हैं छह, बस छह ही ढूंढ रहे हैं. दिस इज द फिगर विच वी आर लुकिंग फॉर.